झारखंड का छुपा हुआ स्वर्ग नेत्रहाट। यहाँ की ठंडी हवाएं, घने जंगल और बादलों से ढकी पहाड़ियाँ दिल को सुकून देती हैं। क्वीन ऑफ छोटा नागपुर कहलाने वाला यह हिल स्टेशन अपने शानदार सनराइज और सनसेट के लिए मशहूर है। यहाँ का नेत्रहाट सुनरीसे पॉइंट और मैग्नोलिया सनसेट पॉइंट आपको एक जादुई अनुभव देते हैं। अगर आप भीड़ से दूर शांति और नेचर का असली मजा लेना चाहते हैं तो नेत्रहाट आपकी अगली ट्रिप जरूर बन सकता है।